नरेंद्र नाथ सिंह, ग्राम आलमपुर, थाना आरौला, आजमगढ़ से बोल रहा हूँ। मेरा अभी तक मेरा ज़मीन विवाद से हुआ था। जो ज़मीन विवाद में मेरा रास्ता ब्लॉक किए हुए हैं और हमारे ज़मीन पे भी कब्जा कर रहे हैं। उसके बाद थाने पे पंचायत हुई थी, उस पर उनके रिश्तेदार लोग ज़बरदस्ती ज़मीन पे कब्जा करने बोलेंगे। 15 आदमी लेके आ रहा हूँ, 20 आदमी लेके ज़बरदस्ती कब्जा करने, तुमको घर पे निकल लीजिए, आपसे हमको धमकी दे रहे हैं, मारने की धमकी दे रहे हैं। उससे हम गेट लगा लेंगे। बोला भाई ऐसा कुछ अभी तक पुलिस कार्रवाई भी कोई नहीं हुई इनके ऊपर।